भारतीय फौज ने बुध के रोज़ इन खबरों को मस्तरद कर दिया कि चीन ने मशरक़ी लद्दाख में माइक्रोवेव हथियारों का इस्तेमाल किया है जहां गुजशत छः माह से हिंदुस्तानी और चीनी फौजी एक सरहदी तनाज में मलूस हैं भारतीय फौज ने एक ट्वीट में कहा मशरक़ी लद्दाख में माइक्रोवेव हथियारों के इस्तेमाल से मतलब मीडिया के मजामी बेबुनियाद हैं और यह खबर जाली है बरतानिया के रोजना टाइम्स में शाया होने वाली एक रिपोर्ट में दावा किया गया था कि चीनी अफवाज ने हिंदुस्तानी फौजियों के जैर कब्जा दो स्ट्रैटेजिक पहाड़ियों को माइक्रोवेव तंदूर में तब्दील कर दिया है जिससे उन्हें पीछे हटने पर मजबूर किया गया और रवायती फायरिंग के तबादले के बगैर पोजिशनों को वापस ले लिया गया माइक्रोवेव हथियार बरकी मकनातीसी हथियार हैं और इसे ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनका तंदूर की तरह असर होता है हथियार चमड़े के नीचे पानी के अणुओं को गर्म करने का काम करता है उसी तरह जैसे बावर्ची खाने के सामान करते हैं तकलीफ दे दर्जा हरारत होने पर लोगों को इलाके से बाहर जाने पर मजबूर होना पड़ता है इसे हजूम और भीड़ के कंट्रोल के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है इसे आधे मील की दूरी तक निशाना बनाने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है